नमस्कार दोस्तों, मैं नीतीश धर्माया से। ये आहूजा का जो है SPA 10,000 मॉडल है। ये एम्पलीफायर आया रिपेयरिंग होने के लिए। तो कस्टमर का कहना था कि इसमें जो है वॉल्यूम ख़राब है। चलिए इसमें देखते हैं क्या इसमें दिक्कत है। वैसे तो ये वॉल्यूम देख रहे हैं पूरा ये कट गया है, तब पर भी इसको हम देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तो चलिए इसमें हम सीरीज में पहले किसी भी एम्पलीफायर को चेक करना तो सीरीज में आप दे दीजिए। मैं वहाँ पर मेरा ये सीरीज बोर्ड है, तो मैं सीरीज में मैं इसको कॉन्टेक्ट कर दिया हूँ और इसमें लाइन सिग्नल भी दे दिया, एक यूनिट हम जोड़ दिया। और चलिए मैं इसको लाइन इसमें देता हूँ। चलिए मेरा सीरीज बल्ब जो है नॉर्मल मोड में आ गया और ये एम्पलीफायर में जो पावर भी आ चुका है। तो चलिए इसमें हम आप वॉल्यूम दे के देखते हैं। ये तो खैर ये तो निकला हुआ। इसमें कोई साउंड अभी तक नहीं आ रहा। फ्रेंड्स इसमें जो है नो साउंड का प्रॉब्लम है। तो चलिए इसमें आप बने रहिए। इस एम्पलीफायर को हम खोलते हैं। चलिए बने रहिए आप। दोस्तों इस एम्पलीफायर में बहुत डस्टबिन है। चलिए इसको हम ब्रश के सहायता से इसको हम साफ कर लेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले ये मेरा मीटर रहा और इसको हमको पहले 200 को रेंज इसमें चेक कर लेना है। और इसमें अभी लाइन दे चुके हैं हम। इसको एक इसको चलिएगा, इसको हम ग्राउंड कर देते हैं। तो इसलिए इसको हम ग्राउंड कर दिया। इसको हम कलेक्टर पर चेक करेंगे, जैसे कलेक्टर पर कितना वोल्ट आ रहा है। तो देखिए 58 वोल्ट 59 वोल्ट के करीब आ रहा है। चलिए इधर भी 59 ही वोल्ट आना चाहिए। इधर भी 59 वोल्ट आ रहा है। चलिए ठीक है। इसका जो है हम अब बेस वोल्टेज चेक करेंगे। तो चलिए सर बेस वोल्टेज हम चेक करते हैं। देखिए 54 वोल्ट बन रहा है और इधर भी 56 वोल्ट बन रहा है। तो दोस्तों ये जो इसको हम ज्ञात करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी ज़्यादा इसमें ये 82 वोल्ट आ रहा है। चलिए इससे भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इसमें 0.85 रहना चाहिए। वो एम्पलीफायर के लिए बहुत अच्छा रहता है। तो इसमें चलिए इसको हम बाद में पहले चेक करेंगे। इसमें देखिए 9 सुन क्यों इसमें साउंड क्यों नहीं आ रहा। तो फ्रेंड्स ये ड्राइवर को नीचे में टच करने पर यह साउंड आ रहा, बट यहाँ से जो है साउंड जा नहीं रहा। तो चलिए इसे हम देखते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों चलिए हम इस पेज को हम पहले खोल लेते हैं और इस ड्राइवर बोर्ड को भी हम खोलेंगे। तो हमने इसको हम खोल लिया। चलिए इसको हम अब ओपन करते हैं। तो इस एम्पलीफायर में सिंपल से एक ये बोर्ड रहता है। तो चलिए इसको हम अब चेक करेंगे। तो
चलिए इसमें हम पावर देते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं पावर दे दिया हूँ पीछे से, ये स्विच भी लगा दिया हूँ। इसमें ऑडियो हम इसमें दे देते हैं, तो आप बने रहिए। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो जो है मेरे पास कोई बंदा नहीं रहता है, तो मैं वीडियो में स्विच बना नहीं पाता हूँ, पत्ता पर भी आप एडजस्ट कर लीजिएगा। तो चलिए इसमें मास्टर बोले हम खोल के देखते हैं अब। चलिए दोस्तों, इसमें हम इसको सब चीज़ दे दिया, इसमें हम वॉल्यूम खोल के देखते हैं। दोस्तों इसमें जो है साउंड आ गया है। तो मेरा ये ऑडियो को मैं ये पिन ड्राइव लगा देता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मेरा ये जो एम्पलीफायर में नो साउंड का प्रॉब्लम था, तो ये सॉल्व हो चुका है। दोस्तों इसका जो ये वॉल्यूम के कारण हिलने के कारण जो इसका क्लिक टूट गया, जो ऑडियो इन आता है, सिग्नल जो इन होता है, तो और ये आउट नहीं दे रहा था। तो चलिए इसको हम सॉल्व कर दिए। इसको हम क्या करेंगे, इसको हम कस देंगे अब। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और किस रिलेटिव से आपको वीडियो चाहिए तो आप हमको कमेंट करके बताइए, हम उस रिलेटिव में आपको वीडियो बनाकर दे देंगे।